بالقتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة मैं तो हाल ही गया उल्टा सामने ये तबाह शुरू करते ना फिर वीडियो नहीं बना पाए ममनू नहीं वो तो फिर सारी बातें इबादत है जिदा नमाज तुम पढ़ते हो इबादत है